मटेरियल? यस सर। यस सर। ओके वेरी गुड। एग्जाम रे एथरो भलो करथिलो सब? एग्जाम रे मु एथे टिके तमे देखि पाले नि परफॉर्मेंस टा मोटे एथे डे वीक रे बेस्ट रहि गेले ए वीक रे। एग्जाम भलो होइतला बेटा समसंकर? मु जो क्वेश्चन देखिले कि तार आंसर के सब सब आंसर करि रखले के आंसर सो देही न तमे आ टिके आंसर उडा पठाई दियो मु ता पे तुम आंसर देबि ठीक अछि। ओके दिस इज इट। देखो एन एडजेक्टिव इज वर्ड व्हिच मॉडिफाइज अ नाउन। मॉडिफाइज रे आखरी का अर्थ होला इट टेल्स यू समथिंग मोर। नाउ इट टेल्स यू मोर अबाउट अ नाउन और अ प्रोनाउन। देखो मु लिखे छी पांचटा एग्जांपल दे छी। से इज प्राउड ऑफ अ चार्मिंग लुक्स। द फोर्थ बॉय इन द रो इज अनिल। गिव मी सम मनी एज अ लोन। हिज मॉनेटरी कंडीशन इज नॉट गुड एंड दिस मैन इज वेरी रूड एंड ट्रेचरियस। जोडक मु रेड रे हाईलाइट कर छी। दीज आर ऑल एडजेक्टिव्स। सेटी प्राउड वाटा सी विषय एक्स्ट्रा किसी इनफर्मेशन दौटा कम्प्लीमेंट कर इक्वाल कम्प्लीमेंट से क्वाइट दैट इज एन एडजेक्टिव। दैट वे प्राउड इज एन एडजेक्टिव। नाउ चार्मिंग लुक्स। लुक्स इज द वर्ब। लुक्स इज द नाउन एंड व्हाट कैन ऑफ लुक्स चार्मिंग। चार्मिंग हियर इज द एडजेक्टिव। द फोर्थ बॉय व्हिच वन। बॉय है नाउन एंड व्हिच वन ऑफ फोर्थ। फोर्थ है न्यूमरल एडजेक्टिव। So they give me some money. It hala tamaro indefinite adjective. Money hala amaro noun. Some hala amaro kono na adjective. Something monetary condition. Condition is the noun. Monetary hala amaro adjective. Acha condition ko prakara noun. Who can tell me? Bote dil technique achi. Aadre word dekhi janda ho. abstract noun. very good. last ko tion achi mane hala abstract noun. tion anc enc e word uda so jota thiba se uda abstract noun. very good. acha her monetary condition is not good. is bodal equal hai parchi se being good bhi gote eti hala amara adjective that tells you more about the condition the noun. this man is very rude and treacherous. this hala amara demonstrative adjective. रूड हला हमरो रूड एंड ट्रेचरियस एटा हमर है किला कोन ना कोऑर्डिनेटिंग एडजेक्टिव एक रो अधिक एडजेक्टिव एंड द्वारा जॉइंट रे तको कोऑर्डिनेटिंग एडजेक्टिव को आ जा ग्रुप पढिबा हम आगे एडजेक्टिव को ओवरऑल जदी हम डिवाइड करिबा तको दो भाग रे डिवाइड करिबा। वन इज स्ट्रक्चरल डिवीजन। वन इज हमर अदर डिवीजन ऑन द बेसिस ऑफ डेफिनेशन। नाउ व्हाट इज स्ट्रक्चरल डिवीजन। स्ट्रक्चरल डिवीजन इज नथिंग बट द पोजीशन ऑफ द एडजेक्टिव इन द सेंटेंस। को जगह रे सेटा अछि। इट कैन बी two types. what are attributive, what are predicative. now what is attributive adjective? attributive adjective structure hala so what ago adjective raibo ta pare noun de raibo anirvarjya adjective plus noun structure raibo. i like short stories. the pet is short raila amar adjective. stories hala amar noun. samti harris is an efficient worker. the lady hala efficient hala amar adjective. ta pare worker hala amar noun. he works long add hours. it long had it ko comma ki achi comma dara eta hala coordinating adjective. dita adjective achi gotti noun pe that is hours. yes again adjective plus noun structure asi gala. she had a dishonest bad tempered and stupid husband. eta husband hala gotti noun kintu eta tinita ka adjective achi but more or less they are all before it. tale adjective plus noun structure pade asla ta kono kaba attributive adjective. but there are times jom tom bote thi complement je tolaita hai so tola ma kon aita hai be verb pore amar thibo equal pore jotita hai. dekho seto bele kon jo structure ta subject plus linking verb plus adjective tole ta par seto bele adjective pakhare kon si noun na thai sei adjective ta subject bisare amar extra information dei thai taku ame kahiba structurally am taku kon kahiba predicative adjective re kahiba. reason is very simple. seta since that adjective happens to be in the predicate side of the sentence we call it predicative adjective. subject ko chadi dele joda ko rahila sada predicative side kahiba ame a predicate side re amar je to adjective rahe taku ame predicative adjective kahiba. ko ko bahut guda linking verb re be verb seem look appear become a verb guda ko a verb guda ko equal hai paribo se verb guda thibo ati ta side re amar kon hai paribo joda rahiba jodi quality bujho to taku ame adjective kahi paribo. dekho she is beautiful. this is equal to beautiful hai parchi
देखो सब्जेक्ट हला सी वी वर्ब वाला इज तर ब्यूटीफुल हला हमरो एडजेक्टिव आवर हाउस इज स्मॉल आवर हाउस हला सब्जेक्ट इक्वल है का देखो वी वर्ब इज हे गेला तापर असला एडजेक्टिव सी लुक्ड टायर्ड सी इक्वल टू टायर्ड हे गेला मन रखि था एटा परीक्षा रे पढिबो सी टायर्ड वर्ड ता पचार दबो जे पचारियो एटा कोन पिला माने कह देबे जदि वर्ब बिषय कहिला एटा हला हमरो एडवर्ब मन रखो लेखि छि लुक सी मापियर बिकम ए वर्ब गुडा जदि थिबो तापर जोडा रहइबो सोडा का एडजेक्टिव होबो सोडा का एडवर्ब होबो नाही तले सी टायर्ड ता सी बिषय एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देला Let us come to the first type, that is descriptive adjective. Descriptive adjective kono that describes generally, describe kore by explains the kind or quality of a noun or a pronoun. Sir, voice asuni mote clear ho ni? Asuji sir. Is it clear now? Better? Yes, sir. I'm holding it up. Okay, fine. Okay, descriptive adjective are those adjectives which describes. Now, what does it describe? It describes basically the quality of the noun, the kind of noun that is. That basically they describe the water color. That we call descriptive adjectives. Now, these adjectives describe the shape, size, color, taste, etc. of the nouns. तको मैं एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी मध्ये कहि परबा तुम चॉइस रे जति थिबो एडजेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव न के एडजेक्टिव क्वालिटी थिबो यू कैन आल्सो टेक इट तले आको केमती चिनिबा वेरी सिंपल इट गिव्स द आंसर टू द क्वेश्चन व्हाट काइंड आंसर अछो तको हम कहिबा हमें डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव मु कहि भी जेंती ब्लू शर्ट व्हाइट कैप किमा कहि दी ग्रीन लीव्स नाउ व्हाट काइंड ऑफ लीव्स ना ग्रीन What kind of shirt? No, blue shirt. Then what kind of cap? No, white cap. Then जो white, blue. तो what kind of answer है? सिला color को indicate करला. That's how you can call it descriptive adjective. So the touch रे slippery or sticky. You know something is slippery only by touching it, by feeling it. तो ले sticky बस slippery तो हमें छुए के जानो चोर. Slippery surface बस sticky surface जब देखो चोर surface जब देखो noun है सिला. What kind of surface is that? And that is sticky. That is slippery. लता मंगेशकर sang a sweet and melodious song. Where is my white shirt? Indian people are peace loving. Mumbai is a crowded city. Lakshman is a brave boy. India, he is an honest man. तम देखो सब red कर ची मो adjective को. तम कोई पर सर Indian people ले Indian is also an adjective अपन तक को red कहें कि करना है. Very simple. अगर हमें पढ़ी बर जो थोड़े कौन सी adjective burn out of proper noun. ताकु हमें सेटा गुडा अलग सेक्शन आछे सेपी मोटी ताकु क्लिक करनी है ओके इज देयर एनी क्वेश्चंस यू गॉट तार किछ बुझिवार छै थरे किछ कहियौ चाहौ छलो हेलो हां बेटा रोस्ट कर बेटा तो बहुत मोटा क्लियर होले बेटा थोड़ी होनी आउतर कहिलु हेलो हां बेटा को हेलो गुड नले तू मैसेज दे दे रादर यू टाइप इट टाइप कदरम दे जाने पर भी कोन कहे हो चाहू छी क्लियर असो अन्य माने मो वॉइस सुनी परछो त बेटा यस सर यस सर केन आज को तमे ने सुनी परतो त वॉइस टा क्लियर होनी ओके एंड एनीवन हैज एनी अदर क्वेश्चंस कार के क्वेश्चन अछि बेटा सर इट एक्टिविटी एडजेक्टिव त होई परबो
कौन कहलु मैं आउटर एक्टिविटी एक्टिविटी गुड एग्जांपल दे जो कहले मुंबई इज अ क्राउडेड सिटी यस वेरी गुड हां बेटा क्राउडेड व्हाट काइंड ऑफ सिटी एडिको क्राउडेड हैला सर फर्स्ट एडजेक्टिव देन नाउन लिखो अच्छी देख हां एडा हां हे पर एट्रिब्यूट हे परियो बेटा ऑब्वियसली बुझले काई के होने नो हे परियो निश्चय देखे जब हमें कहबा जे ही इज ऑनेस्ट हैला बेटा सेटा हमर एठी कोन हे गेला सेटा प्रेडिकेटिव हे गेला ओगले ही इज अ ऑनेस्ट मैन ही इज एन ऑनेस्ट मैन एठी कोन हे गेला एट्रिब्यूटिव हे गेला सेटा लमा स्ट्रक्चरली किम दे एडजेक्टिव स्थान अनुसार एटा को आइतला एडजेक्टिव कोटी रहले हैला बेटा एबे आसीबा हमें कोन कहलु तापर आसीबा डिफाइन करबा सेटा एडजेक्टिव गोट जगह रे अछि जेटा को प्रकार एडजेक्टिव जाने के हम डिफाइन करया दरकार दिस पार्ट इज मोर ऑर लेस अबाउट डिफाइनिंग इट क्लियर हैला बेटा ओके बेटा ओके सर मोर पचारिय हां पचार पचार बेटा निश्चय पचार सर व्हाट ए ब्यूटीफुल फ्लावर सर एठी ब्यूटीफुल टा को प्रकार एडजेक्टिव होबो एटे ब्यूटीफुल टा अब हमर व्हाट काइंड आउछि एटा आसीओ हमर डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव होबो बेटा अगेन सर एटा एवरी सेंटेंस रे भी हम एको डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव बोली कहै छी एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली बेटा जेतोले डेफिनेशन बेसिस रे क्वेश्चन देथियो बेटा सेतोले केबे भी से प्रेडिकेटिव एट्रिब्यूटिव चॉइस रखि नथिबो सेतरे प्रेडिकेटिव एट्रिब्यूटिव चॉइस रखि तिबो जानि कि तांको भितरे ही क्वेश्चन से भीतर क्लियर हैला बेटा और असली बेटा तुमे जा पचारिटे लिखि देलु मा नो लेट मी सी यू हैव रिटन समथिंग आई थिंक सर मु पचारिली एबे आपन को एबे मोर वॉइस क्लियर हेइ गलो हां बेटा मोटी बात मत सुनि परनथि थैंक यू बेटा आउ जे जो व्हाट अ ब्यूटीफुल फ्लावर कहिलु ने बेटा हैला एटी व्हाट जोटा कहिलु एटी हमर हेची व्हाट एटी जे जो एडवर्ब हे जाउची जो व्हाट व्हाट ता किन जे तोड़ व्हाट नॉनसेंस हमें कहचे ने हम नॉनसेंस हला नाउन तले व्हाट ता हे गेला हमरा को पढीबा एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव पढीबा को ओके ए तक क्लियर हला बोले आशा करूची एबे टिके आगेबा एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी एबे आसीबा कोन एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी एटा बहुत इंटरेस्टिंग जिनिस अछि एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी हला जोथरे हमे हाउ मच आंसर आसीबो जोटा को जेंति कि मु कहबी आई हैव लिटिल प्रॉब्लम और आई हैव लिटिल राइस आई हैव लिटिल सुगर ही हैज लेस प्रॉब्लम तले ए सब जिनिस ओडा जोटी हाउ मच आंसर आसीला से गुडा काम जदि कोनसे नाउन बिषय एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दोथो तको मैं एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी कहबा तमे देखिथियो मु को गुडा खाली कॉल सर एटिकली अनकाउंटेबल मन की गेउडा को आसेबो मन की एब्सोल्युटली बेटा सेटा भी नोट रहछि ल बतेबी हला थैंक यू सर वेरी गुड बेटा आउ मेनी हे जे बेटा सेटा हमर काउंटेबल बेटा एडजेक्टिव नंबर पड़ आसीबो हला सब अछि अच्छा मुटे बदमाशी करबी मो छोटे पचाले मु पचारीबी देख मैं लिखि छि लिस्ट ऑफ वर्ड्स लिटिल ए लिटिल द लिटिल एउडा को लिखि छि ए तीनटा एक प्रकार वर्ड तीनटा डिफरेंस के कहबो ए लिटिल नेगेटिव मन की ए लिटिल और द लिटिल समथिंग नेगेटिव पॉजिटिव को बुझे है व्हिच वन इज नेगेटिव व्हिच वन इज पॉजिटिव बेटा सही का ट्राई करिंग ट्राई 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 बोलो लिटिल इज पॉजिटिव वेरी गुड हाउ लिटिल हां प्रज्ञा बेटा कह कह सर मु कंफ्यूज्ड अछि कंफ्यूज्ड अछि अच्छा किछे नै क्लियर कर दू आउट हम जे छला जेरे तनाडा भुली गेली जिज्ञासा हां जिज्ञासा हां बेटा मम्मा जिज्ञासा अछ तमे आ गुटे बीर गुटे विश्व बोली गुटे पोटे थिला विश्व आर यू देयर नो गिरिजा नो ओके फाइन डोंट वरी लिटिल ए लिटिल द लिटिल बढ़िया कि बुझिबा तीनटा को अर्थ रहला एटा सब दिनसाडा अल्प लेस को बुझौ छी नाउ व्हाट इज द डिफरेंस डिफरेंस इज इन देयर इन द ट्रीटमेंट लिटिल मींस नॉट मच लिटिल इज अ नेगेटिव वर्ड खाता लिखि दियो है ना ताकि दो छी लिटिल इज अ नेगेटिव वर्ड लिटिल इज अ नेगेटिव वर्ड लिटिल इक्वल टू कोन नॉट मच लिटिल इक्वल टू नॉट मच a little hela a little is a positive word a little has a positive meaning it is a positive word a little is equal to a
least some kichi achi alpa hole kichi achi at least some a little is equal to at least some the little is negative plus positive the little kon hala negative plus positive now the little mane kon the little is equal to not much but all not much but all ସେଠି ଆଉଥରେ କହିଦିଅନ୍ତୁ ଭଏସ୍ ଆସିଲାନି ମାନେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ପୁରା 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 କହୁଛି ପୁରା ମୁଣ୍ଡ କହୁଛି ହେଲା ଲିଟିଲ୍ ଇଜ୍ ଏ ନେଗେଟିଭ୍ ୱାର୍ଡ ଲିଟିଲ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ନଟ୍ ମଚ୍ ବେଶୀ ନାହିଁ ନଟ୍ ମଚ୍ ଏ ଲିଟିଲ୍ ଇଜ୍ ଏ ପଜିଟିଭ୍ ୱାର୍ଡ ଏ ଲିଟିଲ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏଟ୍ ଲିଷ୍ଟ ସମ୍ ଏଟ୍ ଲିଷ୍ଟ ସମ୍ ଦ ଲିଟିଲ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ନେଗେଟିଭ୍ ପ୍ଲସ୍ ପଜିଟିଭ୍ द लिटिल दीटा को नेगेटिव और पॉजिटिव मिश्रण मीनिंग थाए द लिटिल रो मीनिंग हला इट इज इक्वल टू नॉट मच बट ऑल नॉट मच बट ऑल तबे बुझबे आमे एटा तो अर्थ जानले किम सेंटेंस यूज हो आई हैव लिटिल मनी ब्रैकेट लेखो आई डू नॉट हैव मनी द अर्थ हला आई डू नॉट हैव मच मनी आई हैव लिटिल मनी दैट मींस आई डू नॉट हैव मच मनी I have a little money. That means I have at least some money. I have at least some money. Third ta likhiba. The little money that I have. The little money that I have. I spent it all. The little money. That I have, I spent it all. Tamane, haan lakha, kholo ma. Sir, e jo the little ta apan kahile ki both negative and positive sense re use hochi. Absolutely. Ame janibu kemti ki se ko sentence negative. Bujhe dochi. Porikha bisare asil bhai batai porikha bi batai bebe. Hala? Porikha re kon asbe pura batai bebe stani. Shun, the little kon kahili? The little money that I have, I spent it all. That means mo bhai beshi paisa nahi. Not much, but all. I spent it all. किंतु सब तो कम खर्च कर दिली. फिर negative और positive. Negative है लगाना not much. किंतु सब जितनी क्या चीज़ सब खर्च वाला. इधर है but all है ला. बुझे ला बेटा. है ना? Okay sir. हाँ. अच्छा. एबे positive. आउट एग्जांपल दबा. हाँ आउट एग्जांपल दबा. किसी व्यस्ता नहीं. है ना? The little rice he had, he cooked it. The little rice he had, he cooked it. ता माने है ला ता पैकेट वैसे राइस नो थी ला किन्तु सबूग से रोसेई कर दिला जहाँ थी ला सबूग रोसेई कर दिला एबे परीक्षा रे कौन पढ़े ला इतनी डगर कोई भी गुटे क्वेश्चन बारंबार आ सुची अगर करीबा में परीक्षा डैश किलो तो मुझे नहीं पढ़ची सेंड करीबा there was dash rain yesterday there was dash rain yesterday the roads are wet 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 eti kon hobo little hobo na a little hobo kana positive barsha heichi sebi rasta uda achi aro session re parikha re padla there was dash rain yesterday post of The roads are dry. Little. खाली little. खाली little. बुझे ला बेटा परीक्षा क्वेश्चन ने वेकिन पोर्च जानी पड़ लो. Negative word पर जो तोड़े देती हुआ हमारा, तो तोड़ा मैं खाली little use करी बा positive word चलते ले हमें the little use करी बा. अच्छा, a little use करी बा. The little के तोड़े use करी बा. The little ले trick टाइल लिखी दियो. The little सब बड़ी use होगा जो तोड़े there are two sentences. ना द लिटिल मा पर्टिकुलर केस रे यूज होनी द लागिला वाली पर्टिकुलर नो है बेटा सेम थिंग है हैला कने जतले हम कोची ए लिटिल सेही पर्टिकुलर राइस कथा कोची ता पाकर जति राइस तले सेही कथा बुझैला जतले कहली खाली लिटिल राइस कहली सेही राइस ता पाकर जति नाही सेही कथा ही कहली
ଦ ଲିଟିଲ ଇଜ୍ ଏଇଠି ଆର୍ଟିକଲ ଦଟା ପର୍ଟିକୁଲାର କୁ ଇଣ୍ଡିକେଟ୍ କରୁନି ବନାଲି କ୍ଲିଅର ହେଲା ବେଟା ଏଇଟା କ୍ଲିଅର ବନାଲି ଓକେ ଦ ଲିଟିଲ ହେଲା ଆମର ନଟ ମଚ୍ ବଟଲ କୁ ବୁଝେଇବ ଆଉ ଦ ଲିଟିଲ କୁ କେମିତି ଚିହ୍ନିବା ଯେତେବେଳେ ଦେଖିବ ପରୀକ୍ଷାରେ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ରେ ଡ୍ୟାସ୍ ଫିଲ୍ ଅପ୍ ଥିବ ଯେମିତି ଥିବ ଡ୍ୟାସ୍ ମନି ଆଇ ହାଡ୍ ଆଇ ସ୍ପେଣ୍ଟ ଇଟ୍ ଅଲ୍ କେତେଟା ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଅଛି ମନି ହାଡ୍ ଗୋଟେ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଆଇ ସ୍ପେଣ୍ଟ ଇଟ୍ ଅଲ୍ ଦୁଇଟା ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଯେତେବେଳେ ଏକରୁ ଅଧିକ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଥିବ ଆଉ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ରେ ଡ୍ୟାସ୍ ଫିଲ୍ ଅପ୍ ଦେଇଥିବ ସେତେବେଳେ ଦ ଲିଟିଲ ମାରିବ ବୁଝିହେଲା ବେଟା ଟେକ୍ନିକଟା ଏଠି କ'ଣ ହବ ଦ ଲିଟିଲ ମନି ଆଇ ହାଡ୍ ଆଇ ସ୍ପେଣ୍ଟ ଇଟ୍ ଅଲ୍ କ୍ଲିଅର ଡାଉଟ ଅଛି କି ଓକେ ଓକେ ଭେରି ଗୁଡ ଆଉ ମଚ୍ କମ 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 ସେଇଟା ଆଉ କାହାର ମୋର ମାନୁ ଆଉ ଗୋଟେ କାହାର ମା ଭଏସ ସାଉଣ୍ଡ ଆସୁଛି ମୋ ଭଏସଟା କ୍ଲିଅର ଆସୁଛି ନା ନା କ୍ଲିଅର ଆସୁନି ତ ହଁ ଏଇଟା ଆଉ ଗୋଟେ କାହାର ଭଏସ ର ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଆସୁଛି ଓକେ ମଚ୍ ଆଉ ମଚ୍ ଟା ମନେ ରଖ ଏଇ ଯେତିକି ଡକା ହେଇଛି ସବୁ ଜିନିଷ ଦିସ୍ ଆଡଜେକ୍ଟିଭ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଅନକାଉଣ୍ଟେବୁଲ ନାଉନ୍ ଏଇଟା କାଉଣ୍ଟେବୁଲ ନାଉନ୍ ତାପରେ ଆସିବ ନାହିଁ ଏବେ ଆସିବା ଦେଖ ସେମିତି ୟୁଜ୍ ହେଇଛି ଆଇ ହାଭ୍ ବଟ୍ ସମ୍ ରାଇସ୍ ଦେର୍ ଇଜ୍ ଲିଟିଲ୍ ୱାଟର୍ ଇନ୍ ଦ ୱେଲ୍ଡ ଦ୍ୟାଟ୍ ମିନ୍ସ ନଟ୍ ମଚ୍ ୱାଟର୍ ଆଇ ହାଭ୍ ମଚ୍ ମନି ଦ୍ୟାଟ୍ ମିନ୍ସ ସମ୍ ମନି ହି ଲଷ୍ଟ ଅଲ୍ ପେସେନ୍ସ ପେସେନ୍ସଟା ଆମର ଅନକାଉଣ୍ଟେବୁଲ କାରଣ ଇଏନ୍ସି ଅଛି ମାନେ ଅବଷ୍ଟ୍ରାକ୍ଟ ନାଉନ୍ ଅବଷ୍ଟ୍ରାକ୍ଟ ନାଉନ୍ଟା ସବୁବେଳେ ଅନକାଉଣ୍ଟେବୁଲ ସାର୍ ମୋର ୟୁଜ୍ ନାହିଁ କିଛି କ'ଣ କହିଲୁ ମା ହଁ ମୋର ଅଛି ହଁ କହ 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 ନିଶ୍ଚୟ ଅଛି ଆମେ ପଢିବା ପଢିବା ସେଇଟା ଆମେ ଡିଗ୍ରୀ ସବୁ ଯେତେବେଳେ ପଢିବା ମୋ ପାଖରେ ଆଇ ହାଭ୍ ମୋର ରାଇସ୍ ଦେନ୍ ୟୁ ହାଭ୍ ଗଟ୍ କମ୍ପାରିଜନ୍ ହେଲା ହେଲା ମୋରଟା ୟୁଜ୍ ହୁଏ କମ୍ପାରିଟିଭ୍ ସାଇନ୍ସରେ ବେଟା କ୍ଲିଅର ହେଲା ପୋଜିଟିଭ୍ ଡିଗ୍ରୀରେ ମୋର କେବେ ବି ୟୁଜ୍ ହୁଏନି ଇଜ୍ ଇଟ୍ କ୍ଲିଅର ବେଟା ମନେ ରଖିବା ସେମିତି ଲଟ୍ ଅଫ୍ ଟା ବି ଏଠି ୟୁଜ୍ କରି ହେବ ସେ ଲଟ୍ ଅଫ୍ ଆମେ ୟୁଜ୍ କରୁ ଆଉ ଏ ଲଟ୍ ଅଫ୍ ବି ଆମେ ୟୁଜ୍ କରୁ ହେଇ ପାରିବ ଆବସୋଲ୍ୟୁଟଲି ସେ ଯୋ ଏ ଲଟ୍ ଅଫ୍ ଆଉ ଏ ଲଟ୍ ଅଫ୍ ଭିତରେ ସର ଡିଫରେନ୍ସ କଣ ନା ନଟ୍ ମଚ୍ ବେଟା ନଟ୍ ମଚ୍ ବୁଝିଲୁ ଯେତେବେଳେ ବେଶୀ ଡିଫରେନ୍ସ ନାହିଁ ଲଟ୍ ଅଫ୍ ମନି ବି କହିପାରିବୁ ଏ ଲଟ୍ ଅଫ୍ କହିପାରିବୁ କିନ୍ତୁ ମନ ରଖ ଯେତେବେଳେ ଏ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଆଉ ଖାଲି ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଏଇଟା ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସ ଅଛି କଣ କହିଲୁ ମୁଁ ଆର କ୍ଲାସ୍ରେ ତମ ରଖିଛି ଗୋଟେ ସମ୍ ଆଉ ଏଲି ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସ ଆଜି ପଚାରିବି ଆର୍ଥକ ମେଟେରିଆଲ ସେୟାର କରିବି ଯେମିତିକି ଦେଖ ଦ ନମ୍ବର ଆଉ ଏ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଡିଫରେନ୍ସ କଣ କହିଲୁ ବେଟା ଅରଶ୍ରୀ କହିଲୁ ପରୀକ୍ଷାରେ ଆସିବ ସାର୍ ଦ ଟା ଗୋଟେ ଡେଫିନାଇଟ୍ କୁ ବୁଝାଏ ଏଟା ମାନେ ମୋଟେ ନୁହେଁ ମୋଟେ ନୁହେଁ ସେଇଟା ବା ଭୁଲି ଯାଉଛି ସବୁ ଜାଗାରେ ନୁହେଁ ଦ ନମ୍ବର ହେଲା ଆମର ହେଲା ଦ ନମ୍ବର ସିଙ୍ଗୁଲାର ଆମେ ଏଟା ସବୁବେଳେ ସିଙ୍ଗୁଲାର ହୁଏ କିନ୍ତୁ ଏ ନମ୍ବର ହେଲା ପ୍ଲୁରାଲ ଯେମିତି ଏ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟସ୍ ଆର୍ ଆବସେଣ୍ଟ ଏ ନମ୍ବର ଅଛି ବୋଲି କ'ଣ ହେଇଗଲା ଆର୍ ଆବସେଣ୍ଟ ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଏବେ ବୁଝିଗଲା ବେଟା ଦିଟା କହିଲା କ'ଣ ନମ୍ବରକୁ ବୁଝାଉଛି ସଂଖ୍ୟାକୁ ବୁଝାଉଛି ଇଜ୍ ଇଟ୍ କ୍ଲିଅର ନାଉ ଏ ନମ୍ବର ଇଜ୍ ପ୍ଲୁରାଲ ଦ ନମ୍ବର ଇଜ୍ ସିଙ୍ଗୁଲାର ପରୀକ୍ଷାରେ ସେଇ ବେସିସ୍ରେ ଆସିବ କୋଶ୍ଚିନ୍ ସେଠି ତମେ ଏ ନମ୍ବର ଦେଖି ତମେ ଯଦି ସିଙ୍ଗୁଲାର ମାରିଦେଲ ଭୁଲ ହେଇଯିବ ଆମେ ପଢିବା ସେଗୁଡ଼ାକ ଆମେ ଆଗକୁ ପଢିବା ନା ଯୋଉ ଚାପ୍ଟର ଅଛି ତମର ସବଜେକ୍ଟ ଭାବରେ ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ ସେଥିରେ ସବୁ ଆସିବ ଓକେ ଦେଖ ଲେଖିଛି ଆଡଜେକ୍ଟିଭ ଅଫ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ପ୍ଲସ୍ ଅନକାଉଣ୍ଟେବୁଲ ନାଉନ୍ ଅରୋସି ବେଟା ଇଜ୍ ଦେର ଏନି ଅଦର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ୟୁ ହାଭ୍ ଗଟ୍ ନୋ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ସର୍ ମୋର ମଝିରେ ମଝିରେ ଜଏନ୍ ରିଜଏନ୍ ହେଇ ଯାଉଛି କଟି ଯାଉଛି ପୁରା ଭିଡିଓ ଚଳ ଚଳିବ ଆଚ୍ଛା ଯା ପଚାରିଲୁ ବୁଝିପାରିଲୁ କ୍ଲିଅର ହେଲା ବେଟା ୟେସ୍ ସାର୍ ବନାଲି ବେଟା ତୋର କ୍ଲିଅର ହେଲା ଇଜ୍ ଇଟ୍ କ୍ଲିଅର ବେଟା ଆଉ ଶାଶ୍ୱତୀ ମାମା କିଛି ଡାଉଟ୍ ଅଛି ତମର ନୋ ସାର୍ ଭେରି ଗୁଡ୍ ଓକେ ଆଗେଇବା ଏବେ ଆସିବା ଆଡଜେକ୍ଟିଭ ଅଫ୍ ନମ୍ବର ବା ନ୍ୟୁମେରାଲ ଆଡଜେକ୍ଟିଭ ନମ୍ବର ହେଲା କ'ଣ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ତାକୁ ଆମେ ଚିହ୍ନି ପାରିବା ଯୋଉଟା ହାଉ ମେନିର ଆନ୍ସର ଆସୁଥିବ
किबा इन वाटर डर मुगले फोर्थ बॉय फर्स्ट स्टूडेंट तले केते ऑर्डर को बुझेला माने हेटा भी हे परिबो गुटे एडजेक्टिव आकुले आई हैव फोर फिंगर्स आई हैव सिक्स फिंगर्स ऋतिक रोशन आ सिक्स फिंगर्स तले गुडा कोन हाउ मेनी रा आंसर आसी गेला तले हाउ मेनी रा आंसर आसी गेले भी हे परछि हमरा नंबर को बुझेला आ द फोर्थ फिफ्थ सिक्स को बुझेले भी सेटा भी हमर नंबर को बुझेला दिस आर बोथ हमर न्यूमरल एडजेक्टिव नाउ न्यूमरल एडजेक्टिव आर बेसिकली ऑफ थ्री टाइप्स गुटेला डेफिनाइट गुटे इंडेफिनाइट एंड थर्ड वन इज लिमिटिंग definite adjective khaku koiba numeral euda ka amar asla jale five boys fifth row jetole kon se exact number ko hoto definite number ko bujhoto ta sanket ame jani karuto definite adjective generally is of two types gutela cardinal numbers gutela ordinal numbers to the best of my knowledge to mathematics re tumko last tum padhai thibe cardinal number ordinal number bisare to 1 2 3 4 euda ko ame koiba kon cardinal adjective koiba because these are all cardinal numbers jetola me first second third fourth se uda ko ame koiba ordinal numbers and they are when used as adjective we can call it ordinal adjective now card jetola cardinal 1 2 3 rahibo ta structure sobol rahibo noun plus adjective plus noun dekho four fingers one thumb dekhi chi he used four fingers and one thumb for accomplishing this task ritik has six fingers I have two sisters रेट इज जत हाउ मेनी रा आंसर असिवो जनरली कोतरा आंसर असिवो एटा हाउ मेनी रा आंसर असिवो बट इतला ऑर्डिनल एडजेक्टिव को हमें असिबा सेतरे हमर मन रख सेमान सब जनरली दे इंडिकेट द ऑर्डर नाउ हाउ कैन यू आइडेंटिफाई दैट इन व्हाट ऑर्डर आंसर असिवो के कोहर आंसर असिवो इन व्हाट ऑर्डर आंसर असिवो आउ बेसी इंपोर्टेंट असिला परीक्षा रे करे दर रे आसुची ऑर्डिनल एडजेक्टिव पुरपुरु सब आर्टिकल द रहइबो Sachin is the first cricketer to score 100 centuries. Gopal is the last student to come. The next train. Then the dot as japurpuru as jiva somore. I have a very simple question. Matte kuha parikhare padthila. I tried the best I could under the circumstances. Ei sentence re kon bhul achi? Outre kouchi? I tried the best I could under the circumstances. Outre kahili? I tried the best I could under the circumstances. कौन बोल रहा है? I tried my best. नहीं बेटा, my best लिख के रखा नहीं. सिर्फ दो best हो बने. कहीं क्यों बने बुझा? मुझे तो कोई लिख ordinal अच्छी माने दो दरो. याद रखा बेटा? लिखी चीना rule देख लिखी ची बेटी. Note second note रे the ordinal adjective substitute article दो. सर बेटी दो best हो ची. हाँ second तो पूछ ना. बेस्ट अ सुपरलेटिव डिग्री पुरपुर हमर जनरली द रहे हैना सर बेस्ट एनी सुपरलेटिव एडजेक्टिव आगु आसीबा सर बेस्ट अ ओरिजिनल एडजेक्टिव नो ताले कोन छेटा ओटे बदमाशी कर देली कह छिलो सुनो बेस्ट आला ओरिजिनल एडजेक्टिव मारे बेस्ट आला सुपरलेटिव एडजेक्टिव एटी खाली बावडर मोटु बसले कह देली बुझौ छी मा द बेस्ट काहे की होबनी काहे की ना आई ट्राइड कहली केमती ट्राई कहली सेठी हमर ट्रायल अ वर्ब वर्ब विषय जेमती हम एक्स्ट्रा वर्ड यूज करबा ताको हम कहबा एडवर्ब सेठी एडजेक्टिव आबे यूज हेनी सेठी सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडवर्ब यूज हला सुपरलेटिव डिग्री एडजेक्टिव यूज हेतिले हम कहली राम इज द बेस्ट स्टूडेंट इज द बेस्ट स्टूडेंट सेटा करेक्ट केमती स्टूडेंट नाउन विषय एक्स्ट्रा कहला बेस्ट स्टूडेंट हेगला मतलब कहली राम स्पीक्स द बेस्ट एटे भूले हेगला कने राम केमती कथा को स्पीक करे ना बेस्ट कोची सेठी द लागिवनी बुझियला जतोले मन सुपरलेटिव एडजेक्टिव रे मध्य आर्टिकल द पुरपुरु रहे जतोले सुपरलेटिव डिग्री रे यूज हेतिबो कि सेटा एडवर्ब भाबे यूज होतबो सेतोले सेठी द रहिवनी एटा मन रखिथा हला एटा परीक्षा रे आछी जो माने विशेष कर कि रीजनल बीडी आ सेंट्रल बीडी तांकर आसीबो अन्य मानकर आसीबनी सचिन इज द फर्स्ट क्रिकेटर देखो एडा लिखी छी पुटे मन रखत एठी जो नेक्स्ट आउ लास्ट ए दिटा वर्ड गुडा को हमर नंबर न होले भी आकु हमर ऑर्डिनल एडजेक्टिव बोली धरा जाय जदि गोटे सेंटेंस रे दिटा को मिसि के थिबो ऑर्डिनल ओ कार्डिनल एडजेक्टिव एका संगे थिबो त ऑर्डर हला ओसी त माने आगो ऑर्डिनल आसीबो तापर कार्डिनल आसीबो एटा भी करेक्ट देर रे आसी छि परीक्षा रे वी रिवाइज द लेसन इन द लास्ट टू चैप्टर्स कि आई लाइक द फर्स्ट टू चैप्टर्स टू फर्स्ट चैप्टर हबनी कि टू लास्ट चैप्टर हबनी लास्ट हला हमर आगो ऑर्डिनल टू हला हमर कार्डिनल सो ऑर्डर मंडक ओ सी ऑर्डिनल प्लस कार्डिनल ए ऑर्डर सबडे रहइबो
इंडेफिनाइट एडजेक्टिव न्यूमेरल एडजेक्टिव का को कहबा इंडेफिनाइट एडजेक्टिव हला जोथरा में डेफिनेट नंबर जानि पारु नै जेंति फ्यू ए फ्यू द फ्यू एटा सब दिन सब मेनी मेनी ए ए ग्रेट मेनी फ्यूर ए सब इंडेफिनाइट आमे कहि परिबा नै जे आई हैव फ्यू फ्रेंड्स माने केते जण कहि होबनी अल्प को बुझौ छी किंतु एटा केते जण जानि कहि होबनी अच्छा फ्यू ए फ्यू और द फ्यू जेंति लिटिल ए लिटिल द लिटिल एग्जैक्टली समिति ओनली डिफरेंस आसीला एई गुडा को सब देखो जेतु न्यूमेरल एडजेक्टिव अछि ओडा को हाउ मेनी रा आंसर आसीबो फ्यू माने हला नॉट मेनी ए फ्यू माने हला एटलीस्ट सम द फ्यू माने हला नॉट मेनी बट ऑल आई हैव फ्यू फ्रेंड्स दैट मींस आई डू नॉट हैव मेनी फ्रेंड्स आई हैव ए फ्यू फ्रेंड्स दैट मींस आई हैव at least some friends I have the few friends that means sorry the few friends that I have they came to my birthday that means I do not have many friends but all of them came tale ei tinta ko already ame say little little aw all little jen se kiche same prakar mote be ko many many aw a great many difference kon kara moji ta sobole parikha re asuchi what favorite who can tell me What is the difference between many, many A, and A great many? Ki koi bo? Try karo, bolo. Aa beta ko. Many A ta gote manke huge number ko represent karche. Acha. How many ta? That tike kam. Acha. Anybody has any other answer? Banali beta. आउ तबसुम बेटा आज मो जी आज चुप अछि तरनम तबसुम दिटा को चुप हे छथि कोनो बेटा आर यू देयर यस सर वेरी गुड वेरी गुड अच्छा ओके बुझै दबा हला ए तीनटा को अर्थ होला बहुत बेसी तीनटा को देयर इज नो डिफरेंस एट ऑल इन मीनिंग मेनी माने भी सेम मेनी मेनी ए माने भी एक many a great many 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 the difference kon difference hela ta structure re jadi many hela is a plural word many plus plural noun many pakare sobale plural noun asibo au se noun ta jadi subject bhabe sentence re use heitibo ta pare plural verb asibo example many boys are playing in the playground many asila plus plural noun boys plus are hela plural verb kanam eti boys ta amar sentence ro subject bhabe use hechi many a hela amar singular artha re use hoy or sei many ku bujheibo kintu amar structurally eta singular he jibo many a plus singular noun plus singular verb many a boy is playing in the playground that means sei basically akhu chodi kintu dekha jibo kon singular kintu otte plural many a boy is playing in the playground many a plus singular noun plus singular verb eta parikha re barambar aschi beta keep in mind okay a great many kon a great many hela sabud kom use hoy a great many plus many bhaliya plus plural noun plus plural verb jadi same noun ta subject bhabe use hechi tale verb ta bhi amar plural hobo a great many plus plural noun plus plural verb example a great many leaders are coming to our city a great many plus leaders hela plural noun are hela amra plural verb tale kon sikhile many plus plural noun plus plural verb many a plus singular noun plus singular verb a great many plus plural noun plus plural verb acha आपको अबे यूसेज को आसी भाई इटा तो बोलते ले तो हमने कौन तारों ग्रामेटिकल बोले थे ली मेनी टा जनरली हमें स्पोकन इंग्लिश से भी यूज़ करे रिटेन इंग्लिश से भी यूज़ करे फॉर्मल भी है परिवो इनफॉर्मल है परिवो वेर एस मेनी ए हमें किपे कथा कई बार यूज़ करे नहीं सिर्फ नॉट मेनी ऑफ अस नो ताले मेनी ए इज एब्सोल्युटली आउट एंड आउट फॉर्मल केवल फॉर्मल राइटिंग्स रे यूज हुए नॉट इवन इन स्पीकिंग मेनी ए इज यूज्ड इन formal writings a great many ra aur simito a great many is used only in journalistic language paper newspapers articles ethre ke bada bahare
जेतोले हॉकी वर्ल्ड कप हेतिला पेपर रे बार थिला ए ग्रेट मेनी लीडर्स आर कमिंग टू आवर सिटी से सेंटेंस टाकु मेटी कॉपी करथली तले मन रख मेनी हेला फॉर्मल इनफॉर्मल दिटा कहि परिबो मेनी इज आउट एंड आउट फॉर्मल राइटिंग्स ए ग्रेट मेनी इज इवन मोर रिस्ट्रिक्टेड यूज इट हैज इवन मोर रिस्ट्रिक्टेड यूज इट इज बेसिकली यूज्ड इन न्यूज़पेपर्स बा आर्टिकल्स ताकु जर्नलिस्टिक कहि परिबा एबे क्लियर हेला बोले आशा करूची मंड हो बेटा यस सर ओके मेनी एटा भले कि मंड कियो बेटा मेनी ए देखी परीक्षा रे डैश फिल अप दे दउ छी पिला माने फुल टोन कर दउ छी सर हां मां प्लीज पुट योर क्वेश्चन को बेटा सर क्वालिटी एडजेक्टिव हेलो हां हां सुन छी लो सुन छी को सर क्वालिटी एडजेक्टिव हाउ आइडेंटिफाई इंडिफिनाइट न्यूमेरिकल एडजेक्टिव भितरे डिफरेंस टाइप के सर सेकरे काउंटेबल एतरे काउंटेबल नाउन होचे आ क्वालिटी एडजेक्टिव जो अनकाउंटेबल नाउन होय अब सेटा भी नहीं करे बट क्वालिटी ते जनरली मैं आप कौन हमें तो कहबे क्वालिटी गुड बैड हमें कहउचे है ना इट स्पीक्स अबाउट क्वालिटी अब क्वालिटी गुडी को जनरली हमें ताकु कौन मा मापी करिया जेबे अनकाउंटेबल हो गेला प्लीज सर टिक फोन म्यूट कर दे जे अनम्यूट अछन हां जी अनम्यूट अछन प्लीज काइंडली म्यूट कर दियो दैट इट विल बी क्लियर वेरी गुड माउथरे कहउची जेतोले क्वालिटी एडजेक्टिव हमें कहबा इट स्पीक्स अबाउट इट डिस्क्राइब द क्वालिटी ऑफ द नाउन एंड एनी क्वालिटी फॉर दैट मैटर इज ए अनकाउंटेबल नाउन अनकाउंटेबल थिंग कोनोसी नाउन रो अनकाउंटेबल जिनिस को हमें बुझियो जेंते कभी सी इज ब्यूटीफुल हमें एटे मापी परिबानी बुझबलो जेतोले कहली दिस इज हॉट इटे हॉट टाको हमें मापी परिबाने बट जो आम कौचे आम आम हाउ मेनी अर्थर आसा न्यूमेरल आसीज हाउ मेनी हो बा हाउ मच आस विशेष हाउ मेनिटा हाउ मेनि सब बड़े आम बेटा काउंटेबल आस आई हैव फोर बुक्स आई हैव टेन फ्रेंड्स ये हाउ मेनी आस कौन क्वालिटी को बुझे दिज आर ऑल काउंटेबल नाउन देखी देखे इनडेफिनाइट न्यूमेरल एडजेक्टिव प्लस काउंटेबल बुझेगा बेटा अनिसा बेटा ओके ए लिमिटिंग एडजेक्टिव टा लास्ट 2 वर्ष होला परीक्षा रे आसुची तमा परीक्षा रे टू बी वेरी ऑनेस्ट आसेनी किंतु अन्य समस्त परीक्षा रे आसिलानी आई एम अफ्रेड जदी हटा आसी जीव तमे काले बावळा हे जे होले एटा को ऐड करची देखो लिमिटिंग एडजेक्टिव अर्थ होला इट लिमिट्स प्लीज काइंडली कार साउंड अछि ता उठे साइलेंट कर दियो म्यूट कर दियो लिमिटिंग एडजेक्टिव जनरली दे लिमिट्स दे लिमिट लिमिट माने कोन सीमित कर दियो दे तंग अर्थ ड कर दियो सीमित कर दियो अच्छा देखो जो सेंटेंस ता लिखे की वन डे प्लीज प्लीज काइंडली का वॉइस कार म्यूट कर दियो जार सुबह छ बैकग्राउंड मनीषा बहरा के तंकर मनीषा टिके बेटा टिके मा कर देलो म्यूट कर देलो ठीक है ला ओके थैंक यू सुगाव छ तमान को बेटा कैन यू हियर मी यस सर यस सर ओके बेटा वेरी गुड नाउ एडा बढ़िया की बुझिया बेटा खाली एग्जांपल को सीधा आसो वन डे आई केम अक्रॉस ए बेयर ऑन द हिल टॉप एटी वन डे को जदी मते न बते भी लिमिटिंग एडजेक्टिव त माने वन डे को लिख देबो न्यूमेरल एडजेक्टिव भूल हे जीव एटी वन डे माने मु सब दिन कथा कहूनी गोटे पर्टिकुलर डे जो दिन मुझे गोटे भालुटे देखिले जी सब दिन भालु को देखी था सी मत टिफिन कर सारे वन डे मीन्स नॉट एवरी डे वन डे माने कौन कह नॉट एवरी डे मुझे आई हैव ए सन एटी वन बदल रेटी नॉट एवरी आई हैव नॉट एवरी सन कही पारुनी जो नॉट एवरी हो पारे से न्यूमेरल एडजेक्टिव जो नॉट एवरी होता कौन हो लिमिटिंग एडजेक्टिव ताने सब दिन हला टोटल तो हमें गुटे दिन को हमें लिमिट बा सीमित कर देले गुटे पर्टिकुलर डे दैट्स व्हाई इट इज नोन एज लिमिटिंग एडजेक्टिव वेरी सिंपल टेक्निक हला जोठी हमें से एडजेक्टिव बदलेबे नॉट एवरी वर्ड टा यूज कर परिबा एनीवन सेटा हमरो लिमिटिंग एडजेक्टिव एबे आस वी आर फ्यू पीपल नो दिस सीक्रेट दैट मींस नॉट ऑल समस्त कथा को आ जाउनी तले सीमित कर दिया गला टू अ वेरी सिलेक्ट फ्यू
तले तू वेरी सिलेक्ट फ्यू जे तोड़ हेई गला हमरो तले एठी कोन आला नॉट ऑल को बुझेला नॉट एवरीवन अर्थ रासी गला से बेटा को हम लिमिटिंग एडजेक्टिव कहबा ए बुझी पाले समस्त बेटा लिमिटिंग का को कह जाय एई दीटा एग्जांपल तीन थोर पढिलानी ए तीटा एग्जांपल भी जदे मन रखि दबो आई विल बी वेरी हैप्पी बुझेलानी बेटा बुझियो आउ थरे टिके कोन आउ थरे करे किछि असुविधा नै देख मा मुकली वन डे आई वेंट टू राम मंदिर That means मु सब दिन राम मंदिर को जाय नी one day one particular day मु राम मंदिर को जाय थी एले सब दिन हला टोटल डा कोन every day रु मु कोन कली कुट्टे particular दिन को मु चतुरु सीमित कर देले सेई दिन टी मु राम जाय थी राम मंदिर ता माने टी कोन हे गेला सीमित हे गेला one particular day को not every day अर्थ रासिला से one टा हे गेला हमर कोन नाम रे गेला limiting adjective कने टोटल रु लिमिट करके गुट्टे particular day को सीमित रखा गला So the few people know their secret. Ete few mane kon samastanku bujhauni not all ta mane ete not everyone arthare asi gela sankuchita kare gela sankhya daku alpa kete jana bhitare jetole amar limit kara hai jibo number ku ta ko ame limiting adjective koiba tare technique hela kemiti jothe ame one ho ba few ho ta bodla ame not every lagai parche je dekho one day I came across a bear jeta kahili Not every day parchi sabudin nu gote particular day ko bujhela few people know this secret ta mane not everyone ko hei parchi jote not everyone but not every hei paruthubo seta ko ame limiting adjective koi pariba not every mane limit karai gela every ru sankocha karaila tanga sankhya ta ko kin jetole kahili I have one son ethi not every son one bodal hei parni tale ethi one ta seti kon hei gela seta aila numeral adjective numeral definite adjective ebe bujhi parla beta is it clear is sir it whole clear? type limiting yes sir ha ma whole paribo hala dekhe whole of milk na eta whole ta beta hobani eta bhul roi jaichi whole hobani example sab ho gaya eta bhul roi jaichi eta type mistake I guess sir right aso whole mane mon poke next class re whole au the whole bhitre difference ta batte ki निश्चय बताइए ये तो एक क्वेश्चन है सिवा वेरी गुड आज ही काट के दे दी बोला मटेरियल को पूर्ण तो ठीक कर देती ओके तापर ऐसीवा में कौन डेमोंस्ट्रेटिव एडजेक्टिव वेरी गुड डेमोंस्ट्रेटिव एडजेक्टिव हला जोठी हमर डेमोंस्ट्रेटिव वर्ड प्लस नाउन आसे थीबो डेमोंस्ट्रेटिव वर्ड हला दिस दैट दीस ताको केमति चिनिबा व्हिच वन दिस पेन माने व्हिच वन ना दिस पेन दैट बुक दिस शर्ट ए सब हमर कहार आछी आंसर ना व्हिच वन द आंसर अछि दैट्स व्हाई दीज आर नोन एज डेमोंस्ट्रेटिव एडजेक्टिव नॉट मस्ट नो नो हियर ओनली दिन सहला जतर म लिखली दिस इज ए बुक किबा दैट इज ए बुक द लास्ट एग्जांपल दैट इज नॉट एन एडजेक्टिव काईकना इट इज दिस द दैट पकेरे नाउन नहीं देखो जतर पूर्व एग्जांपल गुडा क दिस पकेरे पेन अछि दैट पकेरे बुक अछि दिस पकेरे सर्स अछि दोस पकेरे फ्लावर्स अछि दिस पकेरे बुक्स अछि दोस पकेरे ट्रीज अछि सच पखरे ए मिस्टेक अछि तले सब दिनस गुडा क पखरे नाउन अछि बोली सोडा एडजेक्टिव हेतले इतो लेखा छि दिस इज ए बुक दिस किबा दैट पखरे इज अछि नाउन नहीं तले सेठी हमर हे जोटा डेमोंस्ट्रेटिव प्रोनाउन हमें पूर्व क्लास से पढ़ी दिले रिमेंबर दैट सेम वे जेतले हमर डब्ल्यू एच वर्ड रे व्हाट व्हिच हु हुज एउडा क परे नाउन थिबो ताल तको हमें कहबा इंटरोगेटिव एडजेक्टिव व्हाट काइंड ऑफ बुक्स तको व्हाट पकरे काइंड अछि व्हिच रूम इज योर्स व्हिच पकरे रूम असिगला नाउन व्हिच वे लाइज द हैप्पीनेस व्हिच पकरे वे असिगला नाउन व्हिच बुक इज दिस व्हिच पकरे बुक असिगला हमर नाउन असिगला दैट्स व्हाई दीस आर ऑल इंटरोगेटिव एडजेक्टिव बट मोदल कहली व्हाट डिड यू से इटी व्हाट पकरे असिगला डिड वर्ब असिगला हियर व्हाट इज नॉट एन एडजेक्टिव इटी व्हाट हमर एडजेक्टिव नोए It is an interrogative pronoun. Jothi WH word pakare amaro noun thibo that can only be known as interrogative adjective. Now emphasizing adjective ka kahiba. These are used to give more importance, stress or emphasis. Koku word gudaka oh now very. E word gudaka emphatic adjective boli kahe. I saw all this with my own eyes. अच्छा निज आखिर देखी भड़ा आगे विजिल से आई सॉ ऑल दिस विथ माय आईज ओन वर्ड टा लगे सेंटेंस इंपोर्टेंट को बढ़ेगा एम्फाथाइज कर बढ़ाऊँ से एम्फाथाइजिंग एडजेक्टिव कह
this is the very man who was disturbing the meeting. I could have easily said, this is the man who was disturbing the meeting. It is very what a kind kilo gaily to emphasize, to give it more importance. The lady has a very simple conegula, it a vehicle empathizing adjective. Empathizing adjective, which in your very simple, we can do away with it. Tabina via my sentence query periwa. Kepoli use koraita, sentence ro importance ko high tighten koriaku, rather noun ro importance taku, we see heighten koriaku, but body weapon. I am my master koi parthande, I am my own master koili. Mind your business koi parthande, mind your own business koili. Tale very own good of amakoiba, empathizing adjective. Same way, exclamation ame podithile, exclamation sentence re exclamatory, it expresses sir, he is very good boy. Sir, he is very good boy. Sir, very good. Sir, it is jo adjective hoche, sir, it is good. It is adjective nahi. It is mota adjective nahi. He is a very good boy. It is a very adverb. Boy hala noun, hala. Good hala adjective. What kind of boy? Na good hala amara adjective. Aau kete good na very good. Now adjective is to extra inflection dabo. Seta hala adverb. Clear hala beta? Yes, sir. It depends on how we use it. Very good question. Very good question. I am happy. Exclamatory sentence, when we have some exclamation or exaggeration, we have some exaggeration. It shows our intensity. If we have a surprise element, we have some exclamatory adjective. What a beautiful day. What folly. What an idea. What a game. What could happen? Noun bisre extra information kouchi jedi folly mane mistake idea ta bisre kahila what a game ta bisre kahila amro what tale adjective ta it use hechi konsi noun bisre aba eta it's expressing a sense of surprise jebe amta ko exclamatory adjective bi koi pariba similarly asiba ame any question ask me beta come on kichi doubt achi okay let me carry on distributive adjective ame padithile distributive pronoun le padithile only difference hala each every either neither eudako distributive word gudako ta pakhere amar the noun thibo each candidate is honest dekho each foreign candidate asigala every boy has potential every pakhere boy asigala every girl is special every pakhere girl noun asigala mona rakho ei distributive word plus amar jodi amar noun thibo those distributive words are known as distributive adjective but if the what loge jo sentence type karchi each has his share of pain it is each pakre bhor bachi noun nahi that's why each is here a distributive pronoun pronoun beta hai na jo thi noun nathibo distributive word pakre seta amara hi jibo distributive pronoun each is correct either is wrong ebra sabu kon hala ma adjective noy pronoun but each boy is correct that is a each ality amaro distributive adjective either girl is wrong either girl is not there the latest who either girl kahili girl ala noun se either ek la kon amaro eta la distributive adjective possessive adjective similarly sete me padithile noun re possessive word it expresses some kind of position takor key words ala my our your his her their or its structure kon same way possessive adjective pore amar sabu asibo kono amar noun asibo my friend is an industrious guy his behavior is really unworthy this puppy keeps wagging its tail acha dekho e jo its likha hichi setre apostrophe kebe logaibani apostrophe its se lagila mane eta eth ko bujhebo sebe its re ite dekho its asila amar possessive word plus noun tail achi porikha re tomar correct error re its se apostrophe logai ke deithibo এটা ভুলে যাব ইট ইজ আ পেন ইটস আ পেন দ্যাট ইজ करेक्ट কেন যেতোলে আমরা দেইতো আমার এমিতে দেইতো স্ট্রাকচার থিবো অ্যাডজেক্টিভ প্লাস নাউন স্ট্রাকচারে এস রহিব অ্যাপোস্ট্রফে রহিব নাই দিস বুক ইজ মাউন্ড ইট ইবি আমার মাইন ওয়াট আমার পজিটিভ ওয়ার্ড হেলে বি দ্যাট ইজ নট অ্যান অ্যাডজেক্টিভ বিকজ মাইন পাখরে নাউন নাই দ্যাটস ওয়াই দ্যাট ইজ আ পজিটিভ প্রোনাউন এটা ইন্টারেস্টিং দেন স্যার প্রপার অ্যাডজেক্টিভ হেলা जो एडजेक्टिव गुडा का दे आर बर्न और फॉर्म आउट ऑफ प्रॉपर नाउंस
proper nouns can be geographical names, continents name, or country names or states name. He is an Indian pilot. The country India allowed a proper noun. So through Indian water, marjeted the area. Kimti pilot na Indian. Swiss chocolate ko, Assamese tea ko, Italian restaurant ko, French fries ko, Chinese food ko. ये सब दिन से स्विस टा स्विट्जरलैंड रो तैयारी ची आसाम इस टा आसाम रो तैयारी ची इटालियन टा इटाली वर्ड रो आसी ची फ्रेंच टा फ्रांस रो आसी ची चाइनीज टा चाइना रो आसी ची ये सब तो को वर्ड बुढ़ा को प्रॉपर नाउन रो तैयारी है ची कैन एनी बोले टेल मी व्हाट इज फ्रेंच फ्राइज फ्राइड पोटैटो वेरी गुड मैम और आलू भजा लो सो एटा पचल तरी इंटरेस्टिंग जिनस अच्छी इंटरेस्टेड जिनस वाला फ्रांस रे लोक माने फ्रेंच फ्राइज कहाँ देनी फॉर योर काइंड इनफॉरमेशन एटा ब्रिटिश लोक माने तांकर देई छेंती गुड अद्भुत केमती को ग्राउंड से ना देई छेंती दे शुड नो ओनली गॉड नोज और ब्रिटिशर्स नो फ्रेंच फ्राइज इज समथिंग व्हिच इज नॉट लाइक बाय फ्रांस पीपल इन फ्रांस चेटु मोटे ओरिजिन ए लाइन नाउ कम्स इंटेंसिफाइंग एडजेक्टिव इंटेंसिव एडजेक्टिव्स आर समवट जेते हमर थिला पूर्व एरी आउ ये बढ़िया ता बढ़िया एटा गोटे प्रकार जेटी को वर्ड उडको नियर सियर ऑटर और क्वाइट सी इज क्वाइट अ ब्यूटी एटे ब्यूटी को हाइटेन करियो को मु क्वाइट लिखेली रिमेंबर एठी क्यू यू आई टी लिखाय छी क्यू आई ई टी लिखाय ने से क्यू यू आई ई टी एला क्वाइट माने शांत काम सेटा अलगा एटा अलगा एटा हमरो इंटेंसिफाई करू छी इट इज सियर कॉन्फिडेंस माने by locrate age coincidence means something that happened you never planned hotat age it is utter nonsense means only nonsense means completely nonsense it could cure by mere touch means only touch of his finger chewing na clear kar le touch hala noun mere la adjective nonsense hala noun utter la adjective okay utter visere utter it dekha kon sa nonsense purbur asila be adjective hegla ऑटर को हमें भर भावे यूज कर परिबा कि इफ इफ वी कैन एनीबॉडी गिव मी अ सेंटेंस ऑटर माने कौन ऑटर जतरे भर भावे यूज हुए ता माने स्पीक ही ऑटर्स ट्रुथ ही ऑटर्स फॉल्सहुड ऑटर्स मानेला भर भावे यूज हेले कहिबा स्पीक करतरे यूज हुए है ना ऑटर जदि एडजेक्टिव भावे यूज हे गेले प्लान कर से नाउन गुडा करो इंपोर्टेंस को बढ़ेबा किबा कमेबा पे तब से भी ताको कोआ जाय कोन ना इंटेंसिफाइंग एडजेक्टिव कोआ जाय को गुडा को क्वाइट हो सियर हो ऑटर हो मियर हो एठी ऑटर वाटा बेटा हला कंप्लीट अर्थ रे होची कंप्लीट नॉनसेंस तो ऑटर जदर भर भाबी यूज होए ता अर्थ हो जाय कोन ना ऑटर माने टू स्पीक ही अटर्स नॉनसेंस ही अटर्स सेंस ही अटर्स ट्रुथ दैट माने कहूची किले एडजेक्टिव भाबी यूज हेले कंप्लीट अर्थ रे यूज होबो क्लियर हला कंपाउंड अर्थ बतेथली व्हाट इज अ कंपाउंड वर्ड हमें कंपाउंड नाउन रे पढ़छले एक रो अधिक वर्ड रे जो वर्ड तैयारी हुए तको हमें कंपाउंड वर्ड कहे सेटा यदि एडजेक्टिव हेथिबो तको हमें कंपाउंड एडजेक्टिव कहि परिबा देखो एटे करछे एथि 19th सेंचुरी लिटरेचर लिटरेचर हला नाउन कि 19th सेंचुरी व्हाट काइंड ऑफ लिटरेचर न 19th सेंचुरी लिटरेचर एटी 19th सेंचुरी दीटा वर्ड 19th आउ सेंचुरी दीटा मिसि के हेची 6 पेज डॉक्यूमेंट दीटा वर्ड 6 आउ पेज ए दीटा को ने के हेची एडजेक्टिव 2 इयर ओल्ड कैट एटी 2 इयर टा मोर असेला दीटा वर्ड रे हेची ए पार्ट टाइम जॉब एटी जॉब हैला नाउन तले पार्ट टाइम दीटा वर्ड तैयारी हेची बट पचार परीक्षा रे जे को प्रकार एडजेक्टिव सेटी व्हाट काइंड ऑफ आंसर आसी बोली क्वालिटेटिव एडजेक्टिव के बे मारी होनी एटा कोन होबो कंपाउंड एडजेक्टिव एक रो अधिक वर्ड जो उटा तैयार है एडजेक्टिव ताको हम कहबा कंपाउंड एडजेक्टिव सेमिति तार पाखा पाख्या हला कोऑर्डिनेट एक रो अधिक एडजेक्टिव थिबो किंतु गोटीए नाउन को बुझौतबो ता ताको हम कोन कहबा हमें ताको कोऑर्डिनेट एडजेक्टिव कहबा देखो ब्राइट सनी डे
day hela amaro noun topic kemti day na bright day ba sunny day didita olga adjective kun kutti same noun ko bujhela dark and stormy night night hela kutti noun the didita adjective kemti what kind na dark be what kind night is also stormy tale eta asila kon aku kahibe ame coordinate adjectives are they are separated by comma or a conjunction end कॉमा देखो ब्राइट परे कॉमा और सनी आसी ते डार्क एंड स्टॉर्मी मझेरे एंड आसी तको हमें कोन कहबा हमें कोऑर्डिनेट एडजेक्टिव कहबा इतकी था वार क्लास से उडा कर गुटे सेकंड आउट इज अ पचरी आसी बड़ा आंसर मदर कहले बेटा एल्डर और ओल्डर विद द डिफरेंस कोन आर क्लास सेटा सब डिस्कस करिया व्यस्त नै मु पचर छी एडा खाली मटेरियल देखले बोर लागो हु कैन टेल मी सर ओल्डर माने ओल्डर ब्रदर और ओल्डर सिस्टर आओ एल्डर माने लाइक एल्डर ग्रैंडपेरेंट्स से सब को एल्डर तो ओल्डर माने ओल्डर सर हां को सुन जानलेस थिंग बेटा आई विल गिव माय आंसर हां बेटा दूसरा बेटा कहतलो रही गुरु बदमाश तो बोलो सर ओल्डर टा थिंग्स को भी रिप्रेजेंट करी परे बट एल्डर टा वेरी वेरी गुड जदी मारी क्लास होता ऑफलाइन तते चॉकलेट देता वेरी वेरी गुड वेरी गुड है ना एबे बुझीबा सेटा सुनियो चाहू चली सुनो एल्डर और ओल्डर भीतरे फर्स्ट डिफरेंस हैला एल्डर जनरली फैमिली रिलेशंस को कहबा है ना तीनटा डिफरेंस अछि फर्स्ट डिफरेंस कोन एल्डर ब्रदर कहबी एल्डर सन कहबी है ना किंतु ओल्डर ब्रदर कहबी वो जो यूज कर दोचंती बट ओल्डर हमें कौन कहबा रामो इज ओल्डर देन सैम क्लियर है बेटा तले इज द ओल्ड जेंते हमर क्लास रे दीटा पिला हम कंपेयर करली से माने ताको रिलेशन किछि नै एटे रामो सामो भितरे किछि ब्रदर सिस्टर किछि कुआय नै जतले आउटसाइड ब्लड रिलेशन हेतिबो बा फैमिली रिलेशन हेतिबो सेटी ओल्डर ओल्डेस्ट यूज होबो विद इन फैमिली रिलेशंस अ ब्लड रिलेशंस एल्डर और ओल्डेस्ट यूज होबो फर्स्ट डिफरेंस सेकंड डिफरेंस असेला एल्डर प्लस 2 एल्डर परे 2 असे ओल्डर परे ध्यान असे एटा परके सबळे असुची ही इज एल्डर टू मी माय एल्डर ब्रदर इज एल्डर टू मी बाय 2 इयर्स एल्डर टू मी ध्यान मी नोए बट रामो इज ओल्डर देन सामो बाय 2 इयर्स मन रख एल्डर परे 2 आसीबो ओल्डर परे ध्यान आसीबो एटा सेकंड डिफरेंस अंबिका बेटा किछि डाउट अछि इज इट क्लियर गाइस हां वेरी गुड वेरी गुड जा मु तते आज देखिले तो नाडे देखिन पचारी मुके बदमाश लोक पचारी मा किछ डाउट आसे एबे आसी थर्ड क्वेश्चन गासिबा जोटा कहिला बढ़िया बेटा कहिथिला कोन जे ओल्डर आउ एल्डर आउ ओल्डेस्ट केवल पर्सन पे यूज हुए ओल्डर आउ ओल्डेस्ट थिंग्स के भी यूज हे परबो हमें कहूचे दिस टेंपल इज ओल्डर देन दैट टेंपल दिस इज द ओल्डेस्ट चर्च इन द टाउन सेटा में एल्डेस्ट बा ओल्डर लगे पारिबा इज इट क्लियर बेटा समस्तन करो यस सर बुझियला ओके नेक्स्ट क्लास रे मु सेमती 10 15 टा आनी भी जो कंफ्यूजिंग एडजेक्टिव सब सिखिबा ता संगे रे हमें आउडे दिन से सिखिबा डिग्रीज आज डिग्रीज मोटे किछि पढ़ैनी आउ फर्स्ट अपेनर एउटा पढ़िबा नेक्स्ट अपेनर खाली क्वेश्चन करिबा ओके गुटे सेकंड रहिता त मान गटे के फोटो उठे दबा माने ना गुडा करो I need my phone. आज ये कौन आओ क्लास अच्छी ना सॉरी कला बेटा सॉरी कला सर Very good. मदर ये जी एक्चुअली लाइन पड़े ची लैपटॉप लाइट आसे लगता है लैपटॉप लाइट रहे टेकिंग क्लास आई कौन क्लास थी लबिटा पुरबुरु केमिस्ट्री थिला अच्छा साइंस थिला नॉन आउ के चीज थिला घाटी डाल दें हैप्पीली रहो टेक केयर टेक वेरी गुड केयर ऑफ योर हेल्थ ओके बेटा थैंक यू सर बाय बेटा